إن الحمد لله الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي دائس پر تشریف فرما صدر محترم جناب عثمان شہید صاحب عالم صاحب اور دیگر مہمانان خصوصی اور آپ تمام سامعین اکرام کا اس خصوصی پروگرام میں استقبال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انشاءاللہ کم وقت میں زیادہ باتیں بتانے کی کوشش کروں گا اگست کا مہینہ ہے 15 اگست ہم سے دور ہو کے زیادہ وقت نہیں گیا 15 اگست اس بات کی یاد دلا کے گیا ہے کہ ملک آزاد ہو کے 70 سال ہو گئے 1947 میں ہندوستان آزاد ہوا لیکن اس سے ٹھیک 10 سال پہلے 1937 ملک آزاد ہونے کے بعد ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہاں پر ہم کو دین پہ عمل کرنے کی آزادی ہرگز نہیں یہ ملک آزاد ہونے سے 10 سال پہلے سے ہم کو دین کی آزادی دے دی گئی شرعی لا 1937 سے اس ملک میں نافذ ہے 10 سال پہلے سے اور لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ 1947 کے بعد ہم کو دین کی آزادی میں ہرگز نہیں 1937 سے دین کی آزادی ہم کو حاصل ہے وہی دین کی آزادی جو ہم کو حاصل تھی 1973 میں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ قائم کیا گیا جو وہی 1937 سے مسلمانوں کو دین کی آزادی دی گئی تھی اسی کو قائم کرتے ہوئے آج تک لے کے چل رہا ہے اور تاریخ نگاروں نے کہا 1937 سے مسلمانوں کو جو دین کی آزادی تھی آج کے دن تک بھی اس میں کوئی ترمیم کرنے کی مداخلت ہرگز نہیں ہوئی کوئی تبدیلی نہیں ہے دوسری بات آج یہ شوشہ چھٹا کامن سول کورٹ کے نام پر اس کی بنیادی وجہ جان لیجئے پھر ہلکی سی تاریخ جان لیجئے بنیادی وجہ کامن سول کوڈ لانے کا مقصد یہ ہے کہ مجھ کو اور آپ کو دین اسلام سے گمراہ کر دینا اور بنیادی دوسری مقصد ان کا یہ ہے جس کی گواہی آج کا ڈکن کرونیکل پیپر آپ کے سامنے دے گا آج کا ہندو پیپر آپ کے سامنے دے گا یکساں سول کوڈ لانے کا بنیادی مقصد یہ ہے جو باتیں دین اسلام میں نہیں ہے اس کو دین اسلام بنا کر پیش کرے اور جو باتیں دین اسلام میں ہیں وہ غلط ہے کہہ کر پیش کرے آج کی ہیڈ لائنز اس کا ثبوت ہے ڈیکن کرونیکل کی رپورٹ کے وومین کین انٹر حاجی علی سینکٹم ارے ہمارا دین ہی نہیں ہے عورتوں کو قبرستانوں میں لے کر جانا آج یہ بات ہیڈ لائنز ڈال دی گئی ہے اب عورت جو سو درگاہوں میں جا سکتی ہے اس لیے مسلمان روک رہے تھے حکومت اجازت دے دی کامن سول کوڈ کا بنیادی مقصد یہ ہے تیسری وجہ یہ کامن سول کوڈ ایک ایسی بات تھی جو بجھ چکی تھی اس کو سلگانے والے بھی مسلمان ہیں 1978 میں جو اٹھے وہ ہماری صفوں تھے شعبان اور ان کے شوہر اٹھے جب شاہ بانو کے شوہر نے کہا میں تجھے طلاق دے چکا ہوں جس کی عمر 60 سال ہو چکی تھی اب وہ کورٹ میں گئی تصور کر کے دیکھیے سپریم کورٹ اتنا بڑا کورٹ وکیل صاحب جانتے کیا اس کی ویلیو ہوتی وہاں جھگڑا کتنے پہ ہو رہا وہاں جھگڑا 500 روپے پہ 200 روپے پہ 173 روپیز پہ ہو رہا شاہ بانو کا شوہر کہتا ہے میں تجھے مہانہ 125 روپے دوں گا سپریم کورٹ میں اپیل چل رہی شاہ بانو بولی نہیں مجھے مہینہ 200 روپے اپیل دینا گویا یہ شاہ بانو کی سازش نہیں تھی یہ وقت کے جو سو اسلام دشمنوں کی طاقت تھی کہ جو لے گئے شاہ بانو کو ایکساں سول کوڈ نافذ کرنے کے لیے سپریم کورٹ نے کہا شاہ بانو پہ ظلم ہو رہا ایک ایسا سول کوڈ لانا چاہیے جس میں شاہ بانو بھی آ جائے پاروتی بھی آ جائے جین بھی آ جائے سکھ بھی آ جائے سب کی آواز بند کرو کامن سول کوڈ لا دو یہ بنیادی مقصد سے بات چل رہا ہے چوتھی بات اجدان ملت جو آپ کے سامنے رکھنا ہے وہ اہم یہ آج اسلام دشمن طاقتیں یہ سمجھ رہی ہیں کہ یکساں سول کوڈ لا دیں گے ان کے شادی کے معاملات ہم کریں گے طلاق کے معاملات ہم کریں گے گھریلو فیصلے ہم کریں گے سبرمن سانی جو بی جے پی کا موجودہ سینٹرل گورنمنٹ کا بڑا منسٹر ہے اس نے کہا تھا ایک انٹرویو میں ہمارا مقصد یہ کہ مسلمانوں کو ٹکڑوں میں بانٹ دو ہمارا مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کو ٹکڑوں میں بانٹ دو بی جے پی کانگریس
जितनी जो सो ताकतें इस वक्त इस्लाम के खिलाफ काम कर रहे हैं, अब याद रख लिए, ये आपकी बहुत बड़ी गलत फहमी अगर मुसलमानों को टुकड़ों में समझ रहे हो। अगर आप समझते हैं अहले हदीस है, तबलीगी जमात है, सुन्नत जमात है, बरेली, ये बहुत बड़ी गलत फहमी है। तुम ये समझ रहे इनको टुकड़ों में बांट के कॉमन सिविल कोड ला देंगे, तुम बिल पेश करके देखो सारे मुसलमान की जुबान से एक ही आवाज निकलेगी, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, लकुम दीनुकुम वली दीन। अरे तुम्हारा दीन तुम्हारे साथ, हमारा दीन हमारे साथ। अरे क्या तुम जैसो इस गफलत का शिकार है कि तुम समझ रहे मुसलमानों को टुकड़ों में बांट दो? अरे हरगिज नहीं। तुम लाओ सिविल कोड, बरेवली की वही आवाज होगी, अहले हदीस की वही आवाज होगी, सुन्नतुल जमात की वही आवाज होगी। हरगिज नहीं। दीन के मामले में कंप्रोमाइज नहीं, घर में लड़ लेंगे मार लेंगे, लेकिन अल्लाह के दीन पे जब बातें आती तो किसी के बाप को हम सुनने वाले नहीं, इंशाल्लाह याद रखें। चौथी बात, इनका बुनियादी मकसद तो आप जान चुके हैं। हुकूमतें जो चार हरबे इस्तेमाल करती हैं, उस्मान शाही साहब इसमें से दो पे काम कर रहे हैं आप, दो पे काम करना है। हुकूमतें जो होती हैं अपनी बात मनवाने के लिए चार हरबे इस्तेमाल करते हैं, चार हथियार। पहली चीज, स्कूल के सिलेबस को इस्तेमाल किया जाता है ताकि जो कौम पढ़ रही बढ़ रही अभी उसके अंदर ही हिंदुस्तान की पूरी तारीख बदल के पेश कर दिए। वहीं से एक सांसि सिविल कोड की तैयारी होती है, सिक्स क्लास, सेवेंथ क्लास, एट क्लास, नाइन्थ क्लास, टेंथ क्लास, बच्चा बाहर निकलता है। हमारा इंडिया तो ये है ना, हमारा कॉमन फील्ड तो ये है ना। पहली चीज। दूसरी चीज, मीडिया। मीडिया के अंदर वही बात आती है जो हुकूमत चाहती है। हुकूमत ने चाहा कि मुसलमानों को मालूम हो जाए कि बीजेपी गवर्नमेंट की मदद की हाजी अली दरगाह में जो सो पेश करने की इजाजत दे दी औरतों को, मीडिया में हेडलाइंस। एक स्कूल सिलेबस, दूसरा मीडिया हथियार इस्तेमाल करता है जो हुकूमत के चेले होते हैं, तीसरा पार्लियामेंट के अंदर हुकूमत अपने बिल पेश करती है जो उनका, और चौथी चीज कोर्ट्स ऑफ लॉ। चारों चीजों पे मुख्तसर बात। पहली चीज, एक्सा सिविल कोड की जो बुनियाद रखी जाती है हमारे बच्चों का, आप सिक्स क्लास का सोशल स्टडीज सिलेबस उठा के देखिए, दीनी तारीख बदल दी गई, दीनी मिजाज बदल दिया गया, एक्सा सिविल कोड की बीज छठवीं जमात से डाली गई। उस्मान सही साहब का ये कार्ड आया हमारे पास, बोले लॉ कमीशन के पास पहुंचाओ। खुश नसीब है आप, बड़ी दुआएं मिलेंगे। ये कार्ड, मैं बुनियादी काम शुरू करा, मेरा स्कूल चलता, छठवीं जमात से लेकर दसवीं जमात के हर बच्चे का नाम लिख के लॉ कमीशन को भेजा दिया। बोले ये बच्चे नहीं चाहते एक्स्ट्रा सिविल कोड हमारे सिलेबस में नहीं। आपको जो काम करना है साहब, अगली मीटिंग एक आर्टिकल आप लिखिए एक्स्ट्रा सिविल कोड पे, दो पेजेस का, तमाम स्कूल वालों को बुलाने की जिम्मेदारी मेरी। उनके सामने मुतालबा रखिए कि अपने स्कूल में एक घंटे का एक खास पीरियड रखा जाए जिसमें हर मुसलमान बच्चे बच्ची को एक्सा सिविल कोड का तारुफ दिया जाए। अगर आज नहीं होता, यह 10 साल के बाद आएगी, हमारी कौम उठकर कहेगी हरगिज नहीं, हम स्कूल में पढ़ चुके उस्मान शाही साहब का आर्टिकल, हरगिज नहीं। चौथी चीज, मीडिया तो आप जानते हैं, गुज़िश्ता तकरीर में बता चुका, अब नहीं लूंगा वक्त। हुकूमतें तो बिल कैसा पेश करते हैं आप जानते हैं। चौथी चीज कोर्ट्स ऑफ लॉ, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी तवज्जो चाहूंगा। आज के डक्कन क्रॉनिकल की सेकंड हेडिंग है, कोर्ट्स ऑफ लॉ भी रेडी हो चुके हैं। छठा पॉइंट, 99% चांसेस है एक्सा सिविल कोड हिंदुस्तान में नहीं आने के, 99% चांसेस है, बात को सुनिए, मगर 100% चांसेस है एक्सा सिविल कोड आने के। इसलिए कि हिंदुस्तान का जो जुडिशियल सिस्टम है, वकील साहब बेहतर तरीके से बता दे, दो चीजों पर चलता, एक एविडेंस पे चलता, एक आर्ग्यूमेंट पे चलता, दोनों सलाहियतें इनके पास है। एक तो सबूत देना, दूसरा आर्ग्यूमेंट करना। हिंदुस्तान में आर्ग्यूमेंट करने वाले बहुत लोग हैं, सबूत बड़े पैमाने पे नहीं है, सबूत एक पैमाने पे जिसको दलील बना सकते। गोवा एक ऐसी सिटी है हिंदुस्तान के अंदर वाहिद जहां कॉमन सिविल कोड आज भी लागू है, बड़े पैमाने पर है, छोटे पैमाने पर, उसको दलील बनाकर हिंदुस्तान में लाया भी जा सकता है। होश में रहिए। अगली चीज, हम बोल रहे हैं आप एक्सा सिविल कोड लाना चाह रहे हैं, हमारे भी मुतालिबे सुनिए।
हम अगर किसी जेनी होटल में खाना खाने जाते तो वहां लिखा हुआ होता इस होटल के अंदर प्याज और अदरक लहसुन नहीं डाला जाएगा। क्यों? ये जेनियों का दीनी इख्तियार है, दीनी आजादी है। मैं उठ के कहता हूं भाई मेरे को प्याज और लहसुन होना, अब जेनी होटल में भी प्याज और लहसुन होना, एक साथ फूड की सिस्टम कायम करो, बाद में एक साथ सिविल कोड कायम करो। मैं बोलूंगा साहब ब्राह्मीण होटल में मेरे को नॉनवेज नहीं मिलता, मेरे को बकरा खाने की आदत है, चलो गाय नहीं बकरा खाने की आदत है। आज ब्राह्मीण होटल में मेरा मुतालिबा एक हिंदुस्तानी और देखना थे आप गोश्त पेश करिए, एक साथ फूड सिस्टम लाइए। पहले मैं मुतालिबा करूंगा अगर सिखों को इजाजत दे दी पार्लियामेंट ने तलवार लटकाने की, मुझे भी डरे मेरी जान का, मुझे भी तलवार लटकाने की इजाजत दी जाए, एक साथ आम सिस्टम लाया जाए, बाद में एक साथ सिविल कोर्ट सिस्टम लाया जाए। अगर आप ला भी लें, मोदी जी दौड़ लें, फलां जी दौड़ लें, इनू जी दौड़ लें, उनू जी दौड़ लें, ला के ऑल इंडिया मुस्लिम फ्रंट के स्टेज पर आकर कह दें प्याज आ गई, मटन आ गया, तलवार आ गई, आओ अब भी मुस्लिम मेक्सा सिविल कोड मान लो, सारे मुसलमान तभी वही जवाब देंगे लकुम दीन हुकुम वलिया दीन, अरे तेरा दीन तेरे साथ मेरा दीन मेरे साथ है। अब भी हरगिज नहीं हो ही नहीं सकता। आखिरी पॉइंट, अगर एक्सा सिविल कोड आ भी गया, अपने इख्तियार में है काम करो, हर आदमी 50 कार्ड डालने का अहद कर लो, ये हुकूमत तक अपना पैगाम पहुंचाना है आसान जरिया। कयामत के दिन इंशाल्लाह हुज्जत बनेंगे, अल्लाह तेरे दीन के खिलाफ जो लोग उठे थे कम से कम एक कार्ड के जरिए बात पहुंचा दी, अल्लाह जजाए खैर दे आपको। लास्ट पॉइंट, हर आदमी 50 कार्ड डालना, अगर आ भी गया हैबत खाने की जरूरत ही नहीं है, इसलिए कि हमारा दिन इतना आसान है साहब, तुम एक चीज़ फेंको अल्लाह सुबहाना व तआला 10 रास्ते बना रखा जहाँ आदमी दिन से बाहर भी नहीं होता अल्लाह की रजा हासिल कर सकता। मिसाल साहबा की देखिए सीट लेता हूँ, अल्लाह के नबी सल्लम के ज़माने में एक साहबी रमदान के दिन में पुकारते कहे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं हलाक हो गया, मैं हलाक हो गया। कहा किस चीज़ ने तुझे हलाक कर दिया? कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं रोज़े की हालत में अपनी बीवी से हमबिस्तरी कर लिया। बोले अब क्या करूँ? बोले अब तुझे ये करना है कि एक गुलाम को आज़ाद कर दे। उस ज़माने में गुलाम को आज़ाद करने के लिए बड़ी रकम लगती। कहा अल्लाह के रसूल सल्लम इतनी तो इस्तेदाद अपने पास नहीं है, मुश्किल दिखा दीन का आसानी लो। कहा 2 महीने के कंटिन्यूस रोज़े रखना एक साथ। अल्लाह के नबी सल्लम उतनी जिस्मानी ताकत नहीं है मेरे पास। कहा और आसानी ले, 60 मिस्कीनों को खाना खिला दे जो गरीब हैं, अल्लाह तेरा कफ़ारा अदा कर देगा, उस गुनाह से बचा लेगा, उस गुनाह के अज़ाब से बचा लेगा। वो कहा अल्लाह के नबी सल्लम इतने पैसे नहीं हैं मेरे पास कि 60 लोगों को एक वक्त का खाना खिला सकूं जो खुद मैं खा रहा हूं। कुछ रास्ता नहीं है ना? अगर आ गया एक साथ सिविल कोर्ट मुसलमानों के सामने, अगर कुछ रास्ता नहीं दिखता अल्लाह की कसम रास्ता है। तो शख्स बैठ गया, दीन की आसानी नाजिल हुई। एक शख्स खजूर की बड़ी बुट्टी बैतुल माल में सदके के तौर पे खजूर ला के सदका कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लम उस सदके की बुट्टी लिए खजूर की और कहा है मेरे साहबी ये खजूर ले, गोरेबा में बांट दे, तेरा सदका अदा हो जाएगा, कफारा अल्लाह कबूल कर लेंगे। आसानी खत्म नहीं हुई साहब, रुकी है जरा, खत्म नहीं हुई अभी आसानी। एक साथ सिविल कोड आता आने दो। तो उसने कहा अल्लाह के नबी सल्लम मक्के की ये सारी वादी में मुझसे मेरी बीवी बच्चों से ज्यादा कोई और गरीब नहीं, अल्लाह के रसूल क्या खजूर मैं खा लूं तो कफारा आ जाएगा? मुस्कुरा कर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा खा ले तेरा कफारा अदा हो जाएगा। साहब इतना आसान है दिन, एक साथ सिविल कोड नहीं लाने की कोशिश करेंगे कार्ड के जरिए, आवाज के जरिए, मीडिया के जरिए, स्कूल के सिलेबस के जरिए, तालीम के जरिए, न्यूज़पेपर के जरिए, कोर्ट में आवाज़ उठा के अगर आता है आने दो, हमको परवाह नहीं है, अल्लाह का दीन आसान है, अल्लाह हमारी जरूर मदद करेगा। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना वहब लना मिन लदुनका रहमतन इन्नका अंतल वहाब वा आख़िरु दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।